दोस्तों, फिशिंग के नए वीडियो पे स्वागत करता हूँ। दोस्तों, अभी हमारे इलाका में सर्दी का मौसम हो चुका है। बेड थोड़ा चेंज कर दिया है। ये देखो केचुआ लेके आया है, ये झींगा जो पकड़ के लेके आया है। देखेंगे दोस्तों कौन सा बेहतर होता है। चलो दोस्तों वीडियो शुरू करेंगे। ये देखो झींगा है, ये देखो पकड़ के लेके आया है। देखेंगे दोस्तों कैसे शिकार होता है। चलो वीडियो शुरू करते हैं। दोनों मिक्स करके मैं डालूंगा। ये देखो केचुआ है। केचुआ थोड़ा छोटा हो जाए, इस महीना चलेगा, इस नवंबर महीना का चलेगा। दोनों यूज करेंगे दोस्तों। लगा दिया है मैंने झींगा और केचुआ। चला दोस्तों फिर देखेंगे, यहाँ पे शिकार करेंगे आज। यहाँ पे शिकार होती है नहीं, ये हमारा डैम का साइड है दोस्तों। यहाँ पे शिकार होता है नहीं होता देखेंगे दोस्तों। भागने वाला था, ये पकड़ लिया उसको।
ସବୁର काम चलेगा। आउट कर ला बापू नहीं